शरीर में रहकर ही अपने मूल में ट्रांसफर नहीं होंगे, तब तक ये यात्रा चलती रहेगी। कोई साधन नहीं है, कोई उपाय नहीं है, कोई साधनाएं नहीं है, कोई रोजे नवाजे भक्ति नहीं है। परमपिता को धारण करना एकमात्र यही उपाय है। और आगे जिस प्रकार से भी परमपिता का आदेश होगा आप सभी तक पहुंचता रहेगा। यहाँ पर अब पोस्टें जो लिखित में थी वो परमपिता के आदेश अनुसार बहुत ना के बराबर कर दी गई है, क्योंकि जितनी भी पोस्टें पहले पोस्ट की जा चुकी हैं वो सब उनमें समझ भी नहीं पाते। जब तक चेतन नहीं होते तब तक समझ नहीं आती। एक एक शब्द परमपिता का दिया हुआ इस जीवन में दौलत का जो एक रूप होता है उससे भी बढ़कर है। परमपिता के इस पैगाम को आप आगे से आगे बढ़ाते रहिए, यही आपसे निवेदन है। और यही करके आप परमपिता के प्रेम को, आनंद को प्राप्त कर परमपिता को धारण करने में सक्षम हो जाएंगे। परमपिता की प्राप्ति आपको होगी, अनुभूति होगी, एहसास होगा। इन्हीं आँखों से परमपिता का दीदार होगा। जीवात्मा ओके कर देगी जब इस काबिल परमपिता की होगी। अभी तो इस माया ने ही अपने कब्जे में ले रखा है, अभी तो इसकी ही हथकड़ियों में जकड़े हुए हैं। परमपिता का संदेश इन हथकड़ियों को खोलेगा, इस जीवात्मा को शक्ति प्रदान करेगा, अपने काबिल बनाएगा और अपने आप में स्थापित करेगा। आपने तो कुछ किया ही नहीं, केवल परमपिता के संदेशों को सुना, औरों के कल्याण का कारण बने। आप परमपिता के पैगाम को लाइव कराने के लिए अगर अपने आप को प्रस्तुत करते हैं तो वास्तव में ये एक लोक कल्याण का कार्य होगा, जो उन जीवात्माओं के लिए होगा जिन पर ये व्यवस्था उपलब्ध नहीं है। यदि संभव होगा, परमपिता का आदेश होगा और आपकी भावना होगी तो समय के अनुसार जैसा भी परमपिता का आदेश होगा लाइव हो सकता है। आपको न कॉन्टैक्ट नंबर दिया है 90 580 30 831 90 580 30 831 पर आप मिस कॉल या कॉल कर सकते हैं। परमपिता के संदेश से इस जीवात्मा को जो शक्तियाँ प्राप्त होती हैं वो वास्तव में जागृत होती हैं। एक ज़रूरत महसूस होती है। अभी हमें परमपिता की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि इस काबिल हम रहे नहीं। इस संसार में आकर माया ने अपने कैद में करके हमें हमारी ज़रूरत माया को और माया की ज़रूरत हमें बनाकर रख दिया है। इसलिए जितने भी कार्य हो रहे हैं, पूजा पाठ भक्ति इबादत, इस मन के लिए, इस शरीर को पालने के लिए सब माया का जाल है, बहुत बड़ा अंधकार है। इसको निकालने के लिए कोई युगों की तपस्या की आवश्यकता नहीं है। वही जिस प्रकार से एक अंधेरे कमरे में, एक अंधेरे हॉल के अंदर कुछ व्यक्ति छबड़ा लेकर बाहर आ रहे थे,
और उलटकर वापस अंदर जा रहे थे। सुबह से शाम हो गई, एक व्यक्ति देख रहा था। वो व्यक्ति उनके पास गया और बोला, भाई ये आप मैं देख रहा हूँ सुबह से लेकर के शाम हो गई है, लेकिन समझ में नहीं आता कि आप ये छबड़े को क्यों लाते हैं, क्यों उल्टा करते हैं, क्यों वापस ले जाते हैं। तो व्यक्ति बोले वो कि हमारे अंदर हॉल के अंदर बहुत अंधेरा है, हम उसको बाहर ला करके फेंक रहे हैं। तो वो व्यक्ति गया, बोले देखें कहाँ पर है अंधेरा। अंदर जाकर देखा तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। उसने अपनी जेब के अंदर से माचिस निकाली और एक तिल्ली जला दी। सारा अंधकार समाप्त हो गया। वो सारे के सारे व्यक्ति उसके पैरों में पड़ गए और कहने लगे, आपने हमारी मेहनत बचा दी, पता नहीं कितना समय और लगता, आपने सारा अंधकार बाहर फेंक दिया। आज धर्म ग्रंथों के माध्यम से यही सब हो रहा है। छबड़े लौटे जा रहे हैं अंधकार के, लेकिन अंधकार नहीं समाप्त हो रहा। परम पिता का दिव्य प्रकाश जब आता है, स्वयं मालिक जब कोई चीज़ सौंपता है तो उसका पूर्ण लाभ इस जीवात्मा को प्राप्त होता है। जो शुरू में इस मन के लिए तो मनोरंजन का कारण नहीं होता, लेकिन जब मन का एक यही सोच है कि जिधर को देखता है ताकत है, उधर की ओर को झुकाव हो जाता है, तो माया शक्तिशाली है और ये जीवात्मा शक्तिहीन, इसलिए मन माया की तरफ को है। लेकिन जब जीवात्मा को परम पिता के पैगाम से शक्ति प्राप्त होती है तो ये माया भी बल समाप्त होता है, क्षीण होता है। तो मन फिर इस जीवात्मा का साथ देता है। फिर वो आनंद प्राप्त होता है कि संसार की माया की तरफ को ये मन जाता ही नहीं है। और क्या तरीके अपना रखे हैं, इतना जाप कर लेना, इतनी योग साधनाएं कर लेना, इतनी तपस्याएं कर लेना, मन कब्जे में आ जाएगा। अरे मालिक से तो मांगो, मालिक से जुड़ो, आत्मिक रूप से, शारीरिक रूप से भी जुड़ो, लेकिन जुड़ो तो सत्य के साथ। और सत्य को किसी सहारे की आवश्यकता नहीं है, ना धर्म ग्रंथ की, ना योग साधनाओं की। सत्य का पता नहीं है, इसलिए जिसका पता नहीं उससे कैसे जुड़ा जाए। रास्ते ढूंढते हैं सत्य तक पहुंचने के, तो फिर क्यों कहते हैं कि सभी जगह है, पत्ते पत्ते डाली डाली कण कण में है। आइए, बहुत कुछ है, परम पिता का संदेश पूर्ण नहीं हो सकता, ये तो आता रहता है। ये तो वो स्रोत है जहाँ से संसार की उत्पत्ति हुई है। आप सभी का स्वागत है। आप सभी ने परम पिता के संदेश में अपनी अनमोल सांसों का योगदान दिया है। ज़्यादा नाम तो नहीं बोल सकता, क्योंकि यहाँ पर पढ़ना भी नहीं आता है। जितना समझ में आएगा उतना ही नाम बोल सकता हूँ, और हर भाषा का ज्ञान भी नहीं है। इसलिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। प्रशांत जी और कन्नन जी, रफ़ीक, सिनू जी और रंगनाथन जी, क्षमा कीजिए आपका नाम किसी और भाषा में है।
आपने अगर परमपिता के पैगाम को समझा है, सुना है, तो आपसे यही निवेदन है कि यहाँ पर किसी प्रकार की भी कोई सीमा नहीं है। परमपिता का संदेश पूर्ण विश्व के लिए है, मनुष्य जाति के लिए है। ना तो भाषाओं का कोई बंधन है और ना ही किसी प्रकार के शरीर का कोई बंधन है। जीवात्मा के उद्धार के लिए है। प्रत्येक शरीर के अंदर मनुष्य के वो परमपिता ने दिया हुआ चिराग है, जिसको प्रज्वलित